વડોદરા શહેર કબ્રસ્તાનમાંથી વિધિવત દફન વિધિ કરેલ મુદ્દે બહાર કાઢવામાં આવ્યો તાંદલચા ગામમાં રહેતા ઇરશાદ અલી બંજારા નામના યુવાનોનું બે ત્રણ દિવસ પહેલા મૃત્યુ નીપજ્યું હતું જેને પરિવારજનોએ કુદરતી મૃત્યુ થયાની શંકાએ દફન વિધિ કરી હતી ત્યારબાદ બે ત્રણ દિવસ બાદ પરિવારના એક સભ્યને શંકા જતા તેણે સમગ્ર મામલે પોલીસને જાણ કરી હતી અને તપાસ કરી હતી તપાસમાં હત્યા કર્યા હોવાનું સામે આવ્યું જેના પગલે પોલીસે મૃતદેહને કબ્રસ્તાનમાંથી બહાર કાઢી પોસ્ટમોર્ટમ અર્થે હોસ્પિટલ ખસેડવામાં આવ્યો હતો જેમાં હત્યામાં સામેલ એક મહિલાને પોલીસે पकड़ जरे अन्य आरोपी फरार बनाव पूरा क्या है क्या है पूरी घटना पूरी घटना सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो घटना हुई है उस घटने को लेकर साढ़े बारह और एक के बीच में जो घटना हुई है और ये इतला हमें दी कि साढ़े तीन बजे तो वहाँ से भी हमें डाउट होता है क्योंकि अगर घर में कोई तकलीफ है कोई समस्या है कोई प्रॉब्लम है तो पहले रिश्तेदारों को भाइयों को कॉल किया जाता फोन किया जाता बताया जाता है और ये ऐसा सब कुछ नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ तो इसमें एक प्लानिंग थी इसलिए नहीं हुआ आपके भाई भाई होते हैं मेरे सगे भाई, छोटे भाई है आपको पता किस चला कि इनको इनका मर्डर भी हुआ है हमें पता चला इसलिए तो हमने आपको पहले भी बताया कि इनके कॉल के जरिए से हमें इनको पता चला क्योंकि डेड बॉडी जिस टाइम पे यहाँ से उठाई गई हमारे जीजा के घर ले जाने के बाद भी पांच मिनट के बाद भी उस लड़के से बात हो चुकी और हो रही थी और कंटिन्यू आधे घंटे में एक घंटे में दो घंटे में कंटिन्यू यानी अठारह अच्छा तारीख से लेके उससे पहले भी और इक्कीस तारीख तक बातें होती रही बराबर तो क्या? सारे कॉल रिकॉर्ड इसमें सब आ गए पुलिस को, को बुला के डेड बॉडी की वेरिफिकेशन कर रहे हैं और उनका पोस्टमार्टम करने के लिए अभी ले जाया जाएगा नाम? मेरा नाम इम्तियाज अब्दुल करीम बन जा रहा